नमस्कार दोस्तों, ये चेक लाइट दिखा रहा है इंजन का। येलो कलर का जो है गाड़ी स्टार्ट है, देखिए। और इसका कोड आ रहा है P0304। देखिए, सिलेंडर 4 मिस फायर। ओके, ये सफरलेट गाड़ी है। तो ये कोड बता रहा है, इसका बताते हैं आपको क्या मिस्टेक होता है इसमें। ये लाइट तो अभी डिलीट कर सकते हैं यहाँ से, मुश्किल नहीं है। तो बता रहे हैं आपको इंजन के पास। देखिए, कस्टमर ने वो कोयल 4 नंबर नया लाया है। ओके, ओ, और ये पुराना कोयल है इसमें 4 नंबर का। तो देखिए, इसमें देखिए कोयल काम कर रहा है बराबर। मिस्टेक कहाँ आ रहा है? ये फ्यूल इंजेक्टर है ना, देखिए इसको निकाल दिए हैं। फ्यूल इंजेक्टर देखिए, ये करंट का है। देखिए, ये लाइट जल गया, करंट का दे रहा है। ये करंट डायरेक्ट आता है, इग्निशन ऑन करते हैं, स्विच चालू करते हैं तो करंट आता है। और ये दूसरा साइड का देखिए, इसमें लगा था। अब ये मेन है। अब इसमें से ये साइड वाले में से जो अर्थिंग आना चाहिए वो देखिए, लाइट नहीं जल रहा है, नहीं आ रहा है। तो ये कहाँ प्रॉब्लम होता है ये बता रहा हूँ। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए मेरा चैनल। जो ACM बॉक्स होता है कंप्यूटर का, जिसको कंप्यूटर बोलते हैं, ACM बॉक्स ये है। एक इस साइड में है, बैटरी की तरह लगा है, इसमें प्रॉब्लम रहता है। तब इसमें अर्थिंग नहीं आता है तो ये काम नहीं करता है। ओके, तो ये काम हम यहाँ नहीं बनाते, बस चेक कर लेते हैं क्या मिस्टेक है। उसको खोल के फिर देना पड़ेगा। ACM बॉक्स है, उसमें कोई IC होता है ना, जो IC बोलते हैं, वो ख़राब हो जाता है। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय। एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी, अच्छी लगे तो कमेंट करिए। ओके, और ये नया कोयल डालने पे भी वही हाल हो रहा है। ठीक है, तो आइए चेक करके दिखा भी देते हैं पहले आपको। देखिए, नया कोयल लगा दिया, ये पुराना कोयल है। देखिए करंट दे रहा है, लेकिन उसमें अर्थिंग नहीं आ रहा है, तो इसके लिए मिस्टेक बता रहा है। ओके, और ACM बॉक्स में प्रॉब्लम रहता है।